प्यारे साथियों, क्या होगा अगर एक चिकन को इस बर्तन में रखकर इसमें बहुत सारे जिंदा कीड़े को अगर इसके साथ रख दें तो क्या होगा। चलो रख देते हैं। प्यारे साथियों, कीड़े ने खाना शुरू कर दिया है और अब इंतजार करते हैं इस चिकन के साथ लास्ट में होता क्या है। लास्ट तक बने रहे सब कीड़े को बहुत आनंद आ रहा है, मगर साथियों चिकन खाने के बाद कीड़े के साथ जो होता है उसे देखने के बाद लास्ट में तो टट्टी कर देते हैं। कीड़े ने मिलकर चिकन को खा रहे हैं। ओ भाई साहब, ये कीड़े बहुत ही खतरनाक है मेरे प्यारे साथियों। मुझे तो यह देखकर उल्टी आ रही है। और हाँ, आप में से कौन चिकन खाना पसंद करते हैं जो मेरी तरह पसंद नहीं करते हो। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और जो खाते नहीं हैं वो कमेंट जरूर करना। और कीड़े ने मिलकर खा लिया है और लास्ट में हड्डी ही बचा है।